सर्द रात में जंगल में एक छोटा खरगोश भूखा घूम रहा था। अचानक जमीन पर एक चमकदार बर्फीला फल गिरा हुआ नजर आया। वो फल उठाता है, लेकिन ये बहुत ठंडा था। सुबह सूरज निकलता है और फल पिघलने लगता है। अचानक फल के अंदर से एक छोटा जादुई पक्षी निकलता है। खरगोश उसे अपने घर ले जाता है, गर्म जगह देता है और दोस्ती कर लेता है। दिन बीतते हैं। एक दिन पक्षी की असली माँ आती है और अपने बच्चे को अपने साथ ले जाती है। खरगोश खुश होता है कि उसका दोस्त सुरक्षित है।